आज हम लोग सीखेंगे वॉशिंग मशीन में हमारी आवाज आ रही है तो क्या कारण होता है वॉशिंग मशीन हमारी आवाज करती है, तो हम लोग सीखेंगे। आप लोग जैसे कि देख रहे हैं ये वॉशिंग मशीन है और इसके वॉश टब से आवाज आ रही है। तो आप लोग देखिए ये वॉश टब होता है वॉशिंग मशीन का, जो पॉलिस्टर लगा होता है, एक बार दाएं और एक बार बाएं घुमाने का कार्य करता है। ये आवाज कब करता है, या तो ये आप देख रहे हैं इसमें जो बगल से स्पेस है चारों तरफ, इसमें सिक्का वगैरह चला जाता है, या फिर इसके नीचे जो गियर बॉक्स लगा होता है वो खराब हो जाता है। अगर इसके नीचे सिक्का चला जाएगा तो वो घूमने में क्या होगा, एक बार दाएं घूमता है एक बार बाएं घूमता है, तो वो सिक्का क्या होगा, अड़ेगा, और अड़ेगा तो आवाज करेगा, चारों तरफ भिड़ेगा तो आवाज करेगा। यहाँ से घुस जाता है इन सांचों से अंदर सिक्का वगैरह कपड़ों में, जैसे पैसा वगैरह पड़ा रहता है और कस्टमर डाल देता है धुलने के लिए, तो वो सिक्का क्या होता है निकल के जब राउंड करती है हमारी मशीन, एक बार दाएं और एक बार बाएं, एक बार इधर जाएगी एक बार इधर जाएगी, तो उस कंडीशन में हमारे सिक्का क्या होता है यहाँ से अंदर चला जाता है। और जब ये घूमता है तो वो बार बार भिड़ता है बॉडी में चारों तरफ, तो फिर वो आवाज करता है। एक कारण तो ये हो गया। दूसरा कारण गियर बॉक्स खराब हो गया होगा। गियर बॉक्स आपको दिखाते हैं, देखिए गियर बॉक्स किसे कहते हैं। ये लगा हुआ है गियर बॉक्स, ये जो नीचे लगा हुआ है, ये जो इसको घुमाता है इसको हम लोग पुली भी बोलते हैं। ये गियर बॉक्स होता है, जो कि इसकी जो हमारे कट होते हैं वो कट जाते हैं या इसका गियर खराब हो जाता है तो ये भी आवाज करने लगता है। जब आपके वॉश टब से आवाज आती है, दो ही वजह से आपकी आवाज आती है, या तो ये पुली खराब हो गई होगी बोले तो गियर बॉक्स, या तो फिर आपके वॉश टब में सिक्का फंस गया होगा। तो आप लोग दोनों चीज को चेक कर लेंगे। सबसे पहले वॉश टब में जाएंगे, वॉश टब में देखेंगे सिक्का वगैरह तो नहीं फंसा, अगर वहां कुछ नहीं है तो एकदम ओके। इसके बाद आप लोग इसके गियर बॉक्स को घुमा कर चला करके देख लीजिए कि कहीं ये तो नहीं आवाज कर रहा है। इसके गियर बॉक्स के क्या दांते वगैरह रहते हैं वो घिस जाते हैं, तो ये क्या होता है कि घूम नहीं पाता है। ये मोटर तो उसको स्पीड में घुमाता है लेकिन ये घूम नहीं पाता है। एक बार घूमेगा चलेगा फिर रुक जाएगा फिर फंसेगा, तो इस वजह से आवाज आती है। तो आपके दो ही कारण होते हैं वॉशिंग मशीन में आवाज आने के। दो ही कारण होते हैं कि या तो वॉशिंग मशीन में आपके सिक्का फंस गया होगा वॉश टब में, या तो फिर आपका गियर बॉक्स खराब हो गया होगा। आज के लिए इतना ही।